As you can see, the fizzy nature has started to grow. As you can see, the fizzy nature of sodium hydroxide reacting with aluminium is growing a little bit more. Now we are going to introduce burning splinter to hear the pop sound. थैंक यू आप लोग इतना सारा सपोर्ट दिखाएं. तो रिएक्शन को स्टार्ट करते हैं. एक बर्निंग स्प्लिंटर तो रखा हम लोग, बट वो बुझ जा रहा है थोड़ा. 1 मिनट, रिएक्शन ज़्यादा भयानक ना हो जाए. बर्निंग स्प्लिंटर को हम लोग इंट्रोड्यूस करने वाले हैं. बर्निंग हो जाए तो आपने पॉप